हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज बहुत दिनों बाद व्लॉग बन रहा है क्योंकि आज है मेरे स्कूल में फेयरवेल पार्टी, हमारा स्कूल का लास्ट दिन। तो उसके बाद हमारे पेपर्स शुरू हो जाएंगे, फिर हम स्कूल को भूल जाएंगे। तो आज हमारे स्कूल में फेयरवेल पार्टी है। तो आज हम फ़िलहाल अभी मैं सो के उठा हूँ 8 बजे साइड। आजकल लेट ही उठ रहे हैं हम क्योंकि ठंड के टाइम पे लेट ही उठना चाहिए। तो अभी जस्ट मैं सो के उठा हूँ। तो अभी फ़िलहाल नाश्ता करते हैं, रेडी होते हैं, फिर उसके बाद 10 या 10:30 या 11 बजे साइड जाएंगे हम स्कूल में और देखते हैं, अपने दोस्तों से मिलेंगे और अलविदा कहेंगे सबको, पार्टी एंजॉय करेंगे। तो अभी गाइस धूप भी निकल चुकी है सुबह सुबह। तो अभी फ़िलहाल धूप तो निकल चुकी है। 2 दिन से धूप नहीं आ रही थी। अभी यहाँ पे दादी गाय का काम कर रही है। हेलो दादी, गुड मॉर्निंग। और मम्मी तो अंदर चल गई है। और ये हमारी बछड़ी, फोटो नहीं, ब्लॉग बन रहा, ब्लॉग आज। और हमारी छोटी बछड़ी अभी ये डर रही है थोड़ा, उछल रही है ज़्यादा। और मम्मी यहाँ पे अंदर चल गई है, पता नहीं कहाँ दूसरे कमरे में। मम्मी गुड मॉर्निंग। मम्मी सुबह सुबह आ जाती है दादी की हेल्प कराने। दादी घास डाल रही है गाय को। और हमारी गाय और ये छोटी बछड़ी है, डरती है, लात भी मारती है। ऐसे अपना कोट पैंट रेडी हो चुका है और यहाँ पे अभी हम प्रेस मारेंगे अपनी शर्ट में कोट पैंट की। उसके बाद फिर रेडी होके फिर निकलते हैं। हम नाश्ता करते हैं, बैंगन की सब्ज़ी, रोटी और खीर। उसके बाद फिर जाते हैं फेयरवेल में। हो चुकी है रेडी। ठीक है मम्मी, फिर बाय बाय, मिलते हैं फिर शाम को। ओके। हम तो फेयरवेल में चल जाएंगे। जल्दी जाना और टाइम से घर आना। हाँ ठीक है। मैं रेडी हो चुका हूँ, कमेंट करके बताना मैं कैसा लग रहा हूँ और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। डिक्की में डाल दिया पेट्रोल सन्नी। तो हमारा भाई सन्नी रेडी हो चुका है। बादल भी रेडी हो चुका है हमारे साथ। मैं कैसा लग रहा हूँ प्लीज कमेंट में बताना। कमेंट में बताना बादल का और सन्नी का भी। सन्नी ने बुलेट बिल्कुल तैयार कर दिया, हम तो स्कूटी में जाएंगे। ये किसमें थे डिक्की में? अपने भाई लोग सब रेडी हो चुके हैं, अब यहाँ से सब एक साथ जाएंगे। और बादल भी। ओए व्लॉग में आ जाओ सब। और आराम से चल ले। निकाल निकाल निकाल। I wanna ride with you. Come and ride with me. Come and vibe with me. All night, night, night. I wanna ride with you. Come outside with me. Spend the night with me. All our life, life, life. I'm like, what's up, shawty? Let's go make 100K. We gon' go get rich together. Buy a crib down in the bay. See my swag, you cannot lie. You like, girl, don't you ever play. We gon' live in the Bahamas or a house right by the lake. You're the light to my candle. I'm the candle to your cake. Think about you every day, and so I hope you do the same. Hit my heart.
been predicted by all of your actions, but I cannot see if you want this to happen. It seems like our schedules never overlap. चलो पहुंच चुके हैं यहाँ पे सनी ब्रो हमारे साथ और अंश सिंदूरिया भाई, तो भाई लोग आ रहे पीछे पीछे। Cause then I feel lonely, wanna see what's up. You my medicine, healing all my cuts. You my इनका डांस खतरनाक हो रहा है। सबसे पीछे जो बीच में है ना वो तो लगेगी नाच में आएंगे। अब इसकी वीडियो दिखा रहे थे। गाना बंद। और देख लिया जूम कर रहा जूम कर जूम और कर बिल्कुल बीच में। हाँ आने से उछलता हुआ छैया यहाँ पे चल, ठीक है। और करण
değil ha. 1 second ha. की चांद को घूंघट के नीचे छुपा दे आई तेरे लिए दुनिया से नजरें चुरा के मेरे खाई तू ही बता जाऊं मैं कहाँ मुझको दुआ किसकी लगी भाई आके बता रहा हूँ जो यहाँ चिल्ले चिकन आजा इधर दिल में लगा के 1 2 3 4 get on the dance floor हमेशा मस्ती मारने में रहोगे अपनी 10-15 दिन में पेपर के लिए रह गए हैं पढ़ाई कर लो उसके बाद करना जो करना है तो तुम्हें वैसे ही ठाने फिलहाल घर आ चुके हैं। तो आज का दिन बहुत ही बढ़िया था, लास्ट डे ऑफ स्कूल, सबको यादगार रहता है इस पल का, फेयरवेल पार्टी का। तो आज का दिन हमारा बहुत बढ़िया गया, बहुत इन्जॉय करा हमने। और आई होप आपको ब्लॉग पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जिसने नहीं कराया ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।